भाई लोग जब ये यू ट्रैप बनाते हैं, जो पी ट्रैप बोलते हैं इसको, तो इसमें कम से कम क्लीन आउट लगाओ ना। यहाँ पे क्लीन आउट लगा दो, इधर लगा दो, कहीं भी जगह है क्लीन आउट लगा दो, जिससे हमें इजी हो जाए इसको खोलने के लिए। अभी देखो कितना प्रॉब्लम आ रहा है, इसको हिला भी नहीं सकते, एक खोल भी नहीं सकते इसको। देखो हिला रहे, निकल भी नहीं सकता क्यों, इधर टच है पूरा। क्लीन आउट रहेगा तो इधर से फ्लशिंग कर सकते, इधर से क्लीन कर सकते हैं ना। थोड़ा केयरफुल काम करो मेरा भाई। अबे पूरा भर गया हुआ है अंदर।